हाय फ्रेंड्स, मैं आपको आज दिखाने जा रहा हूँ कि प्री हीट फंक्शन को कैसे यूज़ करना है, क्यों यूज़ करते हैं इसके और एडवांटेज क्या होते हैं। बेसिकली प्री हीट को हम सिर्फ और सिर्फ कन्वेक्शन मोड पे यूज़ करते हैं। बेसिकली होता क्या है, जो भी कैविटी होती है हमारे माइक्रोवेव के अंदर की, ये कैविटी बहुत कोल्ड वे में होती है, ठीक है, ठंडी होती है। और कन्वेक्शन मोड पे जो भी कुकिंग करते हैं आप लोग, वो एक स्टैंडर्ड एक ही टेम्परेचर पे कुक करने पड़ते हैं, तभी वो अपनी कुकिंग का परफॉर्मेंस ए क्लास दे पाते हैं। मींस प्रॉपर वे में कुक होते हैं, ठीक है। आपको प्रॉपर टेस्ट मिलेगा, बेकिंग मिलेगी। अगर आप केक बना रहे हैं तो प्रॉपर फूल जाएगा वो, मतलब सारा कुछ ध्यान में रखते हुए प्री हीट फंक्शन को यूज़ करते हैं हम कन्वेक्शन में, ठीक है। यूज़ कैसे करेंगे मैं क्लियर कर देता हूँ आपको। अप टू 25 लीटर जितने भी कन्वेक्शन माइक्रोवेव होंगे, उन पे आपको कन्वेक्शन बटन को प्रेस करना है, उस पर डिग्री आ जाएगा। इसको अगेन अगेन प्रेस करते जाओगे तो 160 डिग्री पे आपको सिर्फ 3 मिनट का टाइम डालना है, 1 2 3। आफ्टर दैट स्टार्ट, प्रीहीट हो जाएगा। अगर आपके पास 25 लीटर से बड़ा माइक्रोवेव है तो सेम आपको कन्वेक्शन प्रेस करना है और इसको 180 डिग्री पे लेके जाना है और 3 मिनट का टाइम डालना है। आफ्टर दैट स्टार्ट। ऐसा क्यों करते हैं हम और इसको एडवांटेज क्या है मैं बताता हूँ। प्री हीट के क्या एडवांटेज है। माइक्रोवेव के अंदर की जो कैविटी होती है वो ठंडी होती है, उसको एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर पे लेके आना पड़ता है। बिकॉज कन्वेक्शन मोड पे जो भी कुकिंग हम करते हैं वो एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर पे होती है। लाइक तंदूर लगा लो आप, तंदूर में रोटियां बनाते हैं, प्रॉपर वे में बेक होती है, ठीक है। तो उसी तरह से हम इस माइक्रोवेव में करेंगे। कैविटी को प्रॉपर एक ही टेम्परेचर में मेंटेन करने के लिए हम प्री हीट करते हैं। मान लो अब आपने प्री हीट नहीं किया, ठीक है, डायरेक्ट इसमें केक बना लिया, तो या तो वो टूट जाएगा या वो प्रॉपर वे में फूल नहीं पाएगा। और आप अगर पिज्ज़ा बना रहे हैं तो प्रॉपर वे में वो बेक नहीं हो पाएगा, क्रिस्प नहीं हो पाएगा, ठीक है। जो भी यूटेंसिल्स आप सिर्फ और सिर्फ कन्वेक्शन मोड पे यूज़ करते हैं, उसके लिए प्री हीट ऑप्शन बहुत ज़रूरी है। और इससे हमारा एक और एडवांटेज मिलता है। मान लो आपने केक या पिज्ज़ा बनाया विदाउट प्री हीट, तो आपका टाइम ज़्यादा लगेगा। अगर आपने प्री हीट कर लिया तो टाइम कम लगेगा। ये भी एक एडवांटेज मिलता है। सेकंड, प्रॉपर वे में कुकिंग कर पाते हैं आप। सो प्लीज़, आपको प्री हीट में कोई भी डाउट्स लगे तो प्लीज़ मेरे को आप बताएंगे तो मैं आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर पाऊंगा। और इस फंक्शन को यूज़ करके आप अपने जो भी कुकीज़ है, जो भी आप कुकिंग करते हैं इसमें, वो प्रॉपर वे में कर पाएंगे। थैंक्स दोस्त। और आपका जो सपोर्ट मिल रहा है, मुझे जो प्यार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत थैंक्स आप लोगों का। और इस तरह से ही प्यार बना रहे हैं हमारा, और आप इसी तरह से आप मेरे को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे तो बस मेरे को इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहिए दोस्तों। थैंक्स।